ये देख ले, अब ये डिजाइन हो गई, ठीक है। यहाँ पे कैंची को बढ़न दिया हुआ है, इसको सिंपली आप क्लच कर ले, ये देख ले, ये इससे अलग है, ये बिल्कुल ऑटोमेटिक है। ये जो डिजाइन मैंने दिया था, ये सारा डिजाइन इसने कपड़े पे बनाए हुए, ये देख ले, ये देख ले, ये जो ओवरलैप की डिजाइन की मैंने कमांड दी थी, ये वही डिजाइन बना रहे हैं ओवरलैप पर। ये इसने ओवरलैप की डिजाइन बना ली। सिंगर जो मेरिट डिलक्स, ये सिंगर की कंपनी है ओरिजिनल, और मेरिट डिलक्स जो है इसका नाम है, ठीक है। ये देख ले, इसके अंदर खूबसूरत सी डिजाइन है, ये देख ले, सामने तकरीबन कोई 20 से 25 डिजाइन है, लेकिन सर ये देख ले, हमारे पास ये शादी ब्याह के लिए मशीनें अवेलेबल है। अगर किसी ने किसी को गिफ्ट करना हो या शादी के लिए लेना हो, ये मशीनें अवेलेबल है, बिल्कुल बिल्कुल अवेलेबल है हमारे पास। वो कांटेक्ट कर सकते हैं, वो मंगवा सकते हैं। जुबरी की जो 009 इसको कहते हैं, ये भी अवेलेबल है। ये उनको जो है 25,000 यानी 25,000 रुपए में, ये मुकम्मल टच स्क्रीन है, इसका एलसीडी और टच स्क्रीन है ये। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज हमारे पेशावर का खानो बाजार किरानो मार्केट न्यू गे ब्लॉक। व्यूअर्स, आज हमारा वीडियो होगा है साले मशीन का, जो जापान से कंटेनर में आता है, सेकंड हैंड ब्रांड न्यू है। ये पीको काज और लाख जो करता है। व्यूअर्स, आपसे गुजारिश है, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो एंड तक देखिए। आइए व्यूअर्स, इन भाई के साथ। अस्सलाम वालेकुम भाई। वालेकुम सलाम। अच्छा भाई, हमारे व्यूअर्स के लिए अपना व्हाट्सएप नंबर और अपना एड्रेस बताइए। व्हाट्सएप नंबर मेरा 0201593115। अच्छा, हमारे व्यूअर्स के लिए आज क्या दिखाना था? सबसे पहले तो मशीन तो मेरे पास खैर काफी बड़ी है, कदर की भी है, जोकी की भी है, जुनून की भी है। अगर आप दिखाना चाहते हैं अपने व्यूअर को दिखा दे। और लाट माल तो काफी आए मेरे पास, ऊपर गोदाम में भी पड़ा गया है, नीचे शॉप में भी है। ये जापान से आते हैं लाट? जी बिल्कुल, जापान से आते हैं। अगर आप व्यूअर को दिखा दे, देख ले, कवरों में पन पड़े हुए इन हालात में आते हैं। फिर इनके बाद इनकी सफाई होती है, इनकी चेकिंग होती है, इनको ऑयल शैल देना होता है। इसके बाद जो है फिर पैक करके ऊपर अलमारी में रखना होता है। तो ये एक जीपी की मशीन है हमारे पास, काफी अच्छे मॉडल है। इसको जीपी नया भी कह सकते हैं, XZL 7100, XZL T7100 भी कह सकते हैं। तो इसमें मुख्तलिफ किस्म के डिजाइन है, ये सीधी सिलाई और मुख्तलिफ डिजाइन है यहाँ पे। सबसे इसका तरीका भी बहुत आसान है। ये इसका फोल्डर है, आपने सिर्फ जो है फोल्डर को ओपन कर लेना है, ठीक है। इसमें ये डिजाइन आ गया। अगर इनमें कोई डिजाइन चाहिए तो ठीक है, नहीं चाहिए तो फोल्डर को दोबारा प्रेस कर लीजिए, मजीद डिजाइन आएगा। इसके अलावा फिर दोबारा प्रेस कर सकते हैं। जितने आप आगे जाएंगे उतनी डिजाइन बनते जाएंगे, ठीक है। अब फिलहाल जो है मैं आपके लिए सीधी सिलाई ट्राई कर रहा हूँ। ये देखिए, सीधी सिलाई है। यहाँ सिंपली अपने मशीन स्टार्ट कर लेना। ये देखिए, इसकी सीधी सिलाई है। स्पीड इसका यहाँ से कंट्रोल हो सकता है, यहाँ से स्लो और तेज आप कर सकते हैं, वो आपकी मर्जी के मुताबिक चलता है। जो आप स्पीड आपने जो है लगाना है, इस पर वो स्पीड आप करेंगे। तो ये देख लीजिए, मैंने सीधी सिलाई ट्राई कर ली। इसके बाद ये फोल्डर मैंने ओपन कर दिया, इसमें मजीद डिजाइन आ गए। फिर ये दूसरा फोल्डर है, इसमें देख ले ओवरलैप पीको। अब ओवरलैप की एक डिजाइन ये मैं ट्राई कर रहा हूँ आपके लिए। ये देख ले, ये ओवरलैप की डिजाइन है और ये मैं बना रहा हूँ। ये फुल आर्ट है, ये मुकम्मल आर्ट है। आपने सिर्फ जो है डिजाइन सेलेक्ट करनी है, इसके अंदर डिजाइन सेलेक्ट हो गई। उसके बाद फिर वही मशीन वही डिजाइन आपने सिर्फ जो है इसको सिर्फ देखना है, ये वही डिजाइन बना रहा है। जापान कह रहे हैं जी, बिल्कुल ओरिजिनल जापान का है, बाकायदा इस पर अपना मॉडल नंबर सब कुछ लिखा हुआ है। इसके बाद फिर आगे मजीद इसमें अच्छी अच्छी डिजाइन है। मिसाल के तौर पर ये वाला डिजाइन देख ले, खूबसूरत डिजाइन है। मैं इसको ट्राई कर रहा हूँ। इस मशीन का एक मुश्किल तरीन डिजाइन है, लेकिन चूंकि आपने कहा था कि डेमो जरूर दिखाना, इसलिए तो बता रहा हूँ आपको। ये देख लें, ये डिजाइन इधर बनाया गया जी, बिल्कुल बिल्कुल जिस डिजाइन की मैंने कमांड दी हुई है ये डिजाइन बना रहा है। और बाद लोग शिकायत करते हैं कपड़े पे नहीं चलते। अब आपके सामने मैंने कपड़े रखा हुआ है, ये बिल्कुल कपड़े के ऊपर ही चल रही, कपड़े के ऊपर डिजाइन बना रहा है। बिल्कुल सफाई, बिल्कुल। और इसके अलावा फिर मजीद डिजाइन भी है हमारे पास, ये देख सकते हैं। ये सीधी सिलाई और पीको का डिजाइन है। फिर इसमें कांच का सिस्टम की डिजाइन है। फिर ये देख ले, ये अगर किसी ने कॉलर वगैरह पे या दुपट्टे पे या किसी रुमाल पे कोई डिजाइन बनाना तो उसके लिए खूबसूरत डिजाइन ये पॉसिबिलिटी है इसमें। ये तो हो गई जूती की मशीन। इसके अलावा फिर मजीद मशीन है हमारे पास, उसमें मुख्तलिफ किस्म के मॉडल एक से जैसे आते हैं, इसमें मुख्तलिफ नहीं नहीं, मुख्तलिफ किस्म के मॉडल आते हैं, मुख्तलिफ सब एक दूसरे से बिल्कुल मुख्तलिफ होते हैं। दूसरी प्राइस नहीं बताया। प्राइस इसकी जो है मार्केट की चल रहा है 15,000 रुपए। 15 जी बिल्कुल, लेकिन आप आपकी व्यूअर को 14,000 रुपए में अवेलेबल होंगे। ये ब्रदर की मशीन है, इसको भी आप देख सकते हैं। इसमें तकरीबन 8 से 10 डिजाइन है मुख्तलिफ टाइप की, सिलाई ओवरलैप पीको काज
ये सारे इसके अंदर मौजूद है। और एक तो सिंपल छोटा सा और चलने वाला मशीन है, और क्योंकि ज्यादा लेंथी इसका सिस्टम है ही, सिस्टम बिल्कुल आम है, और डिजाइन भी इसमें तकरीबन 8 से 10 डिजाइन है जी। तो इसके बाद जो है ना आपके पास इनकी प्रेस थे, इनकी प्राइस जो है ये 13,000 रुपए है। 13,000। इसके बाद आपके पास जो बड़े मशीन है आपके पास वही मौजूद है? कौन से वाले मशीन जी? जो बड़े जो महंगा होते हैं, लोग कहते हैं कि यार इसमें 80,000 वाला, 50,000 वाला। जी जी बिल्कुल वो भी अवेलेबल है। ये देखिए जुनून की 11,000 मॉडल पड़ा है हमारे पास, ये देख लो इसकी प्राइस जो है 2,20,000 रुपए है। इसके अलावा फिर मजीद यहाँ पे मेरे पास पड़े हुए देख लो, जुनून 8,000 है, इसकी प्राइस जो है 25,000 रुपए है। और इसके अलावा मजीद मॉडल मेरे पास पड़े, जुनून 8,100, 8,200, ये जूपी की मॉडल हमारे पास पड़े। मॉडल है तो आपके साथ बिल्कुल मौजूद है, ये सीडी टच है जी बिल्कुल जी। ये देख लीजिए सिंगर की मशीन आई हुई हमारे पास, जो डिजाइन है। दूसरी इसमें फायदे ये कि मुकम्मल स्टार्टर से चलती है, मतलब आम मशीन है ही नहीं, बिल्कुल स्टार्टर से चलती है। और इसका पूरा सिस्टम ए टू जेड स्टील वाला सिस्टम है। तो कल को अगर कोई खराबी इसमें आती है तो आम ये गांव वाले दर्जी हजरात जो है तो वो भी इसको ठीक कर सकते हैं। ये स्पेयर पार्ट इसके आम मिलते हैं? बिल्कुल बिल्कुल स्पेयर पार्ट इसके आम मिलते हैं हर जगह पे। प्राइस क्या है? प्राइस है इनकी 16,000 रुपए। 16,000 जी बिल्कुल। अच्छा, ये डिलीवरी के साथ या डिलीवरी के अलावा? डिलीवरी के अलावा जी, वो तो जगह पे डिपेंड कर लेता है किस जगह पे चाहिए और कहाँ पे चाहिए होगी। बिल्कुल बिल्कुल पूरे पाकिस्तान में डिलीवरी अवेलेबल है इसकी। अच्छा भाई, इसके बाद आप हमारे रेट क्या दिखाना चाहते हैं? 10,000 से लेकर 19,000 तक इसकी प्राइस है। ये पाकिस्तानियत है? जी बिल्कुल ये पाकिस्तानी राटर की मशीन है, 18,000 रुपए में अवेलेबल है। इसके अलावा फिर लासानी, रूबी, बटरफ्लाई, सिंगर, मुख्तलिफ किस्म की मशीनें हैं। इनकी सब एक प्राइस है या मुख्तलिफ है? नहीं सबकी प्राइस मुख्तलिफ है। सबकी प्राइस मुख्तलिफ है। ये कितने में? रूबी जो है ये आम सी मशीन है, सीधी सिलाई वाला है, 14,500 रुपए में। 14,500। इनके साथ डब्बा भी है या वैसे? नहीं नहीं सिर्फ ये हालात में है, अगर किसी को मशीन चाहिए होगी तो उसके लिए फिर ढक्कन अगर चाहिए तो वो ले सकते हैं, लेकिन इस मशीन के साथ नहीं है। अच्छा व्यूअर्स, तो आपने वीडियो पूरा देख लिया होगा, तो नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, तब तक अपना ख्याल रखिए। खुदा हाफिज़।